दोस्तों यहाँ पर Xiaomi लेकर आता है मार्केट में नया फोन भैया Redmi Y3 के नाम से। और यहाँ पर ये फोन जो भैया अगेन जो है कैमरा सेटअप को लेके ही मार्केट में आया है। बात करते हैं इस फोन के बारे में, कैसा ये फोन, क्या है इसके फीचर्स, क्या ये फोन अपनी कीमत को जस्टिफाई करता है या नहीं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल एंड्रॉइड गुरुजी में। तो यहाँ पर इस फोन के अंदर आपको भैया 6.26 इंचेस की HD प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती है और वहीं पर आपको नॉच मिलता है भैया डॉट की फॉर्म में। अगर हम बात करें इसके प्रोटेक्शन की तो यहाँ पर आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की कॉर्निंग के अंदर जो है प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाती है। अब ऐसे के अंदर अगर हम बात करें इस फोन के रैम और रोम की तो यहाँ पर भैया 3GB और 4GB रैम और भैया जो इंटरनल स्टोरेज है आपको भैया 32 की और 64 की आपको यहाँ पे मिल जाती है। अब ऐसे के अंदर अगर हम बात करें इस फोन के प्रोसेसर की तो यहाँ पर आपको स्नैपड्रैगन का 632 का प्रोसेसर देखने को मिलता है, जो कि यार अपने आप में ठीक है बजट फोन के हिसाब से स्नैपड्रैगन 632 जो एक ठीक ठाक सा प्रोसेसर हो सकता है। अब हम बात करते हैं इस फोन के भैया कैमरा की तो यहाँ पर जो रेयर कैमरा आपको मिलता है डुअल सेटअप के अंदर, और वहीं पर जो कैमरा की अगर हम बात करें तो भैया 12+2 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। सेल्फी कैमरा अगर हम बात करें इस फोन की जो मेन हाईलाइट है भैया वो रखेगी इसके सेल्फी कैमरा की, तो ऐसे के अंदर यहाँ पर 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पर अगर आपको भैया 32 मेगापिक्सल की सेल्फी का आउटपुट चाहिए तो यहाँ पर आपको ऊपर कॉर्नर के अंदर जो भी सेटिंग होगी वहां पर जाकर भैया प्रो मोड को एक्टिवेट करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको 32 मेगापिक्सल की सेल्फी देखने को मिल जाएगी। और बात करते हैं इस फोन के बैटरी की तो यहाँ पर भी आपको 4000 mAh की बैटरी देखने को मिलती है और यूएसबी पोर्ट आपको मिलता है माइक्रो यूएसबी, और ऐसे के अंदर यहाँ पर जो चार्जर है वो भी भैया 5 वोल्ट यानी कि 2 एम्पियर आपको जो यहाँ पे सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर भी ऐसे के अंदर यह है सारा कंप्लीट फोन का पैकेज। दोस्तों बात करते हैं इस फोन के प्राइस रेंज की तो यहाँ पर जो 3GB का जो वेरिएंट है आपको मिलता है 9,999 रुपए में, और वहीं पर जो 4GB का वेरिएंट है आपको मिलता है 11,999 रुपए के अंदर। अब भैया सोचने वाली बात यह है कि क्या हमें ये फोन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो ऐसे के अंदर अगर आप भैया जाते हैं 12,000 रुपए के बजट में जहां पर आपको मिलता है 4GB रैम का वेरिएंट, तो ऐसे में भैया मार्केट के अंदर बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस अवेलेबल है जहां पर आप उनकी तरफ जा सकते हैं। बात करें इसी सेम बजट के अंदर या फिर भैया थोड़ा सा बजट बढ़ा के भैया Redmi Note 7 Pro है, Realme 3 Pro है, Samsung M30 है, M20 है, बहुत सारे ऐसे वेरिएंट है। लेकिन भैया अगर आपका बजट है 10,000 रुपए का और आप सेल्फी के शौकीन हैं तो ये फोन भैया काफी मददगार हो सकता है, आप सभी के लिए काफी यूजफुल हो सकता है। अगर आपका बजट भैया 10,000 रुपए का है तो Redmi का ये Y3 का फोन भैया आपके लिए ही बना है, आपको मार्केट जाके इसको ले लेना चाहिए। लेकिन अगर आप 12,000 रुपए या इससे ज्यादा का बजट रखते हैं तो ऐसे के अंदर मैं इसको हाईली रिकमेंड नहीं करता हूं, क्योंकि इस फोन के अंदर भैया कैमरा क्वालिटी के अलावा कुछ भी खास फीचर्स नहीं है। वही भैया नॉर्मल से फीचर्स है जो आपको किसी भी स्मार्टफोन के अंदर आज से 2 साल पहले भी देखने को मिल सकते थे। बाकी भाई आपकी क्या राय है इस फोन के बारे में, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। फिलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही। कीप वॉचिंग, कीप शेयरिंग।